الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا محترم حضرات بزرگو دوستو عزیزو ماں اور بہنوں سورۃ الاحزاب کی یہ آیت نمبر 21 ہے جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی جس میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے لمن كان يرجو الله اس آدمی کے لیے جو اللہ تبارک و تعالی کی رضا چاہتا ہے اور آخرت کے دن میں کامیابی چاہتا ہے وذکر اللہ کثیرا اللہ تبارک و تعالی کا بہت ذکر کرتا ہے سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 21 ہمارے ساتھ ہے آج کی اس درس میں رمضان المبارک کے ان مبارک دنوں میں جس میں ہم بھلے اپنے گھروں میں ہیں لیکن اللہ تبارک و تعالی کا فضل و کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے گھروں کو مصلی بنا دیا ہے ہر گھر میں قرآن مجید کی تلاوت ہو رہی ہے ہر گھر میں ذکر و اذکار ہو رہے ہیں ہر گھر میں قرآن مجید کی انتہائی پرتاثیر آوازیں سنائی دے رہی ہیں اللہ ہماری ان عبادتوں سے ہماری بلاؤں کو ٹال دے گا مصیبتوں کو دور کر دے گا بیماریوں سے شفایا بھی دے دے گا یا اللہ ہم تیری ہی رحمت کی امید رکھتے ہیں ہماری ان عبادتوں کو قبول فرما دوستو عزیزوں ماں اور بہنوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر خیر کی جب بات آتی ہے تو آج کی اس درس میں کچھ باتیں مجھے آپ کے ساتھ کہنی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم تمام کے لیے نمونہ ہیں تو ہر معاملے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ایک مثالی شخصیت ہے آئیڈیل ہے آپ کے کردار آپ کا سلوک آپ اسی لیے ہم آپ سے اتنی محبت کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اپنے سے اپنے نفس کی خواہش سے کچھ نہیں کہتے ان ہوا الا وحی یوحا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہی کہتے ہیں جو آپ کی طرف وحی کیا جاتا ہے علمہ شدید القوا اور آپ کے استاد بھی کون ہیں جبریل امین جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کو قرآن سنتے اور سنایا کرتے تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جب آتی ہے تو آج ہم انسان اس دنیا میں زندہ ہیں اور ہمارے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں کہا کہ ہم نے تمہارے جوڑے جوڑے بنائے ہیں وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً اللہ تبارک و تعالی کی قدرت کی نشانی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے جوڑے جوڑے بنائے ہیں تاکہ تمہارے دلوں کو سکون ملے دوستو عزیزو ماں اور بہنوں آج بہت سارے ایسے گھر ہیں جو خوش ہیں سعادت مند گھر ہیں جن گھروں میں عورت اور مرد کا کوئی جھگڑا نہیں بس پیار محبت الفت کی زندگی ہے لیکن کچھ گھر ایسے بھی ہیں جو جھگڑے فساد کا اڈہ بن چکے ہیں
उन घरों से मोहब्बत और उल्फत ख़त्म हो गई है और वो लोग मर्द और बीवी और शोहर की शक्ल में जीते हैं, लेकिन वो उस तरह नहीं जीते जिस तरह मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की कुछ मिसालें हम आज की इस दर्स में देखते हैं कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे अपनी बीवियों के साथ जीते थे। आपको मालूम है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बीवियां थीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 11 शादियां की, जिसमें से 2 बीवियों का इंतकाल आपकी ज़िंदगी में हुआ। ये एक उम्मुल मोमिनीन खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा और दूसरी ज़ैनब बिनत खुज़ैमा रदी अल्लाह ताला अन्हा। इन दोनों का इंतकाल आपकी ज़िंदगी में हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया से जा रहे थे तो 9 बीवियां जिंदा थीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और अल्लाह तबारक व तआला ने आपको औलाद की नेमत से भी नवाजा। आपके औलाद में पहले बेटे कासिम हैं जिनकी कुनियत आपकी तरफ अबुल कासिम बतौर कुनियत इस्तेमाल होती है, फिर अब्दुल्ला और इब्राहिम और 4 बेटियां अल्लाह तबारक व तआला ने आपको दी। तो 3 बेटे और 4 बेटियां, ये 7 औलाद जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी। 6 औलाद आपकी ज़िंदगी में इंतकाल कर गए सिवाय फ़ातिमा रदी अल्लाह तआला अन्हा के, जो आपके इंतकाल के बहुत ही जल्द करीब ही में उनका भी इंतकाल हो गया। इंतकाल के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब्र का पैमाना देखिए, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसा सब्र किया। आज अपने अजीज़ों की मौत पर गमजदा होने वालों के लिए बहुत बड़ा सब्र का इम्तिहान है। मेरे नबी की मुसीबत को याद करो, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में 2 बीवियों की मौत देखी और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने 6 औलाद की मौत देखी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसको देखकर हम सब्र करें। सब्र करें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना सब्र किया। अब बात करते हैं हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों के साथ सुलूक की। दोस्तों अजीज़ों, ये बातें मुझे आपके सामने इसलिए कहनी पड़ती हैं कि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसवे को अपनाएं, हम अपने घरों को जन्नत बनाएं। और याद रखिए, हमारा मुआशरा तनज़ुल की तरफ और गैर इत्मीनान ज़िंदगी की तरफ जो जा रहा है, इसलिए जा रहा है कि हमारे घरों से इत्मीनान की ज़िंदगी ख़त्म है, रोज़ाना की खटपट की ज़िंदगी है, और इसलिए हम घरों में सुकून है ना घर के बाहर सुकून है, अजीब परेशानी का हम शिकार हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी 11 बीवियों के साथ कैसे ज़िंदगी बिताई। हम अपने मुख्तसर घर को संभाल नहीं पा रहे हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे उन बीवियों के साथ ज़िंदगी करते थे। एक तरफ फौजें तश्कील दी जाती थी, एक तरफ बाहर से वफूद आते थे, एक तरफ मुशरिकों का जवाब भी देना पड़ता था, मुनाफिकों की मुनाफ़त उनकी मक्कारियों को उनका जवाब देना पड़ता था, उससे मालूम होना पड़ता था कि उनकी मक्कारियाँ कैसी हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी कितनी मसरूफ़ ज़िंदगी थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं, एक मरतबा अंसार की 11 औरतें जमा हुई और सब ने कहा कि देखो अपने अपने शोहर के बारे में बिल्कुल सही बताएं कि कैसे वो आपके साथ सुलूक करता है, बिहागर करते हैं। सब ने बताया, उसमें सबसे अच्छा सुलूक जिसका था वो अबू ज़र का था, अबू ज़र नामी उनका था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना तो कहा, कुन्तु लकी लिअबी ज़रइन लिउम्मे ज़र। ऐ आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा,
अबू जर जैसे उम्मे जर के साथ हैं वैसे मैं तुम्हारे साथ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला से कहा कि मैं बिल्कुल तुम्हारे लिए अच्छा हूं। इसीलिए कुरान ने कहा वआशिरुहुन्न बिलमारूफ, अपने औरतों के साथ हुस्न सुलूक करो। कभी कहा रिफ़क़म बिल क़वारीर, ये औरतें मिसल आईना के हैं, इनके साथ नरमी से पेश आओ, इनके साथ नरमी से पेश आओ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की एक बात नकल करते हुए अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हजरत सफिया बिन्त हुयब ने अख्तब उम्मुल मोमिनीन की शादी नई हुई थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ऊँटनी पर सवार करवाना चाह रहे थे, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे बैठे, अपने घुटने पर अल्लाह के नबी के घुटने पर सफिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पाँव रखा और ऊँटनी पर सवार हुए। ये ताउन है, ये सपोर्ट है, यह अपनी बीवी के लिए आराम देने की कैफियत है। ये एक अच्छा शोहर, मिसाली शोहर ही अपनी बीवी के लिए कर सकता है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लिए किया। अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस चीज़ को देखा और कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटने पर पाँव रख कर सफिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ऊँटनी पर चढ़ी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम में से कितने लोग हैं, बीवी को कहीं अस्पताल ले जाना है, बीवी कहीं बीमार पड़ी है, दवाई पिलाना है, कहते हैं कि जाओ किसी को लेके जाओ, ऑटो लेकर जाओ, कोई और चीज़ लेकर जाओ। अरे आप शोहर हैं, आपका फ़र्ज बनता है कि अपनी बीवी का आप ख्याल रखें। मेरे नबी ने इन चीज़ों का ख्याल किया है। अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं एक दफ़ा ऐसा हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सफिया बिन्त हुयब ने अख्तब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन एक ऊँटनी पर सवार होकर जा रहे थे, अचानक ऊँटनी से दोनों गिर पड़े, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी गिर गए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी उम्मुल मोमिनीन सफिया बिन्त हुयब ने अख्तब भी गिर गई। तो अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ज़ाहिर है पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को संभालेंगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आगे बढ़े, कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको कोई चोट तो नहीं आई, आपको कोई तकलीफ तो नहीं पहुंची? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अलैका बिल मरअ, अरे पहले सफिया को देखो कि कहीं उनको चोट ना आई, उनको संभालने की कोशिश करो। तो कहते हैं कि अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने चेहरे पर कपड़ा डाला और फिर यहाँ तक कि वो संभल कर उड़ गई उम्मुल मोमिनीन। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाल से भी ज़्यादा अपनी बीवी की हालत की खबर लेने की बात कही। तो ये इज्जत है, ये तकरीम है औरतों की जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखलाया। औरतों की ऐसी तकरीम होनी चाहिए। ये ज़ालिम और जाबिर और फासिक हैं जो मुसलमानों को दोष देते हैं, मुसलमानों को इल्ज़ाम देते हैं कि औरतों पर मुसलमान जुल्म करते हैं। मेरे नबी ने ऐसा जुल्म नहीं सिखाया। औरतों के लिए शफ़क़त की बात कही, मोहब्बत की बात कही, अच्छे सुलूक की बात कही। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा जाता था कि ऐ माँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में कैसे होते थे? उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं काना फी महनति अहले, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में घर का काम काज करते थे, यख्सिफुना अला अपना जूता सी लेते थे, वयर और कपड़े को पैबंद लगा लेते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर का काम काज कर लेते थे और जैसे ही अजान होती थी और फौरन चले जाते थे, मस्जिद की तरफ चले जाते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सुलूक देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तआमुल देखिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह से घर में हैं। बिल्कुल घर का काम भी हो रहा है,
और जैसे ही अल्लाह अकबर की सदा आती है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद की तरफ निकले हैं। इसीलिए कहती हैं कभी उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खैरुकुम खैरुकुम ली अहली, तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपने घर वाली के लिए बेहतर हो। दोस्तों अजीजों, मुझे कहना पड़ता है बहुत सारे हैं जिनकी शोहरत की दास्तानें हैं, महल्ले में, मस्जिद में, सोसाइटी में, फलां साहब इतने बड़े, उनके अखलाक ऐसे ऐसे, लेकिन घर में उनके ताल्लुक से राय अच्छी नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही बात कही, तुम उस वक्त अच्छे हो जब तुम्हारी घर की बीवी कहे कि तुम अच्छे हो। वाना खैरुकुम लिअहली, मैं अपने घर वाली के लिए अच्छा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल कह दिया कि मैं अपनी घर वाली के लिए अच्छा। तुम अच्छे उस वक्त हो जब तुम्हारी बीवी कहे कि तुम अच्छे हो, लेकिन बीवी भी दीनदार हो। अगर दीनदार औरत नहीं है तो वो दीनदार मर्द को अच्छा कहाँ कहे। अगर वाकई औरत दीनदार है और पाक दामन है तो वो मर्द की तारीफ करेगी। इसीलिए उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कुंतु, मैं जब खाने के लिए बैठती थी तो मैं जहाँ से गोश्त का टुकड़ा उठाकर चूसती थी अल्लाह के नबी सल्लम उसी हड्डी को कभी ले लेते थे, वहीं से खाते थे, और मैं पानी के प्याले में जहाँ से मुंह लगाकर पानी पीती थी अल्लाह के नबी सल्लम वहीं मुंह लगाकर पानी पीते थे। तो मालूम यह होता है कि आदमी अपनी बीवी के साथ बैठे, उसके साथ खाना खाए, उसकी बातों को सुने, कितने ऐसे हैं जो अपने निजी कामों में हैं लेकिन उनको इतनी फुर्सत भी नहीं होती कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करें, अपनी बीवी के साथ बैठें, उनकी बातों को सुनें। और कभी उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं, अब फरमाती हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े प्यार से मेरा नाम पुकारते थे। हमारे यहाँ एक रिवाज है बीवी को अजीब तरीके से पुकारा जाता है जैसे नौकरानी को पुकारते हैं, तो लोग कहते अरे ऐसा क्यों बुलाते हो, इज्जत से बुलाओ, अच्छा बुलाओ। बोले नहीं, ऐसे बुलाने से मोहब्बत रहती है। ऐसी कौन सी मोहब्बत रहती है, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कहते हैं या आयश, कभी कहा या हुमैरा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे अलकाब से अपने नबी को बुलाया, अपनी बीवी को बुलाया है। तो बीवी के लिए अच्छे अलकाब रखें, अच्छे नाम से पुकारें, इसलिए कि वो आपके बच्चों की माँ है, आपका कामकाज करती है और आपके माल की, आपकी माल की हिफाजत करती है। तो इस तरह से आप उसे अच्छे नाम से पुकारें। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जैसे हदीस में आता है कि जिब्रील अमीन के बारे में कहा हादा जिब्रील यकरऊक सलाम, ये जिब्रील हैं जो तुम्हें सलाम कहते हैं। दोस्तों अजीज़ों, माँ और बहनों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बीवियाँ हैं, उनमें से एक बीवी को रब का सलाम आता है, एक बीवी को जिब्रील का सलाम आता है। वो औरत जिनको रब का सलाम आता है वो खतीजा बिनते खुवैलिद हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी उसमें कहा गया अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है, कहा कि जब हजरत खतीजा आने लगी तो जिब्रील ने कहा कि अल्लाह के नबी वो खतीजा आ रही हैं, उनके हाथ में बर्तन हैं, उसमें सालन है या कोई खाने की चीज़ है, जब वो आ जाएं तो कहना कि उनका रब उनको सलाम कहता है और जन्नत में उनके लिए ऐसे घर की बशारत है जो बग़ैर बांस के बना है, वहाँ कोई शोर व शगब नहीं है और वहाँ कोई थकान नहीं है और जन्नत में मकान की बशारत सुनाएगी। और ये उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हैं जिनको जिब्रील का सलाम पहुँचाया गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सुलूक कैसे था, देखिए आगे चलकर कहते हैं ग़ज़वा मुरशी, एक जंग हुई या ग़ज़वा हुआ और वहाँ से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आने लगे,
तो उम्मुल मोमिनीन आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा के गले से हार गिर गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी फौज वहां रुका दी, हार ढूंढा जाने लगा। ये किसका हार है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चहेती बीवी का हार है। और आखिर सहाबा के पास पानी खत्म हो गया और वहां उनको तैमुम की इजाजत मिली, और जिस ऊंटनी पर उम्मुल मोमिनीन आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा सवार थी, वो ऊंटनी उठाई गई तो उसके नीचे वो हार मिला। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मुल मोमिनीन आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा की दिल की खुशी के लिए सारी फौज वहीं रुका दी कि जब तक हार ना मिल जाए यहां से कोच ना हो। अल्लाह अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखिए कितना ख्याल है अपनी बीवियों का। कहते हैं सफर में हैं, अल्लाह के नबी सल्लम जब भी सफर में निकलना चाहते, सारी बीवियों को तो नहीं ले जा सकते थे, कुरान दादी होती थी, कुरे में जिनका नाम निकलता था उनको अपने साथ ले जाते थे। सफिया रदी अल्लाह ताला अन्हा भी सफर में हैं, और इत्तेफाक से जिस ऊँटनी पर सवार हैं उम्मुल मोमिनीन सफिया रदी अल्लाह ताला अन्हा, वो ज़रा सुस्त तरीके से चल रही है, आहिस्ता आहिस्ता चल रही है। उम्मुल मोमिनीन पीछे हो गई, और पीछे हो गई तो रोने लगी, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आपने मुझे ऐसी ऊँटनी दी है जो चलती नहीं है, और रोने लगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथ से और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथों से उम्मुल मोमिनीन आयशा रदी अल्लाह हज़रत सफिया रदी अल्लाह ताला अन्हा के आंसू पोंछ रहे हैं, उनको समझा रहे हैं। अल्लाह अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आजकल का मर्द होता तो कहता कि हमें कोई परवाह नहीं है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवी के रोने पर अपने आँखों से आंसुओं को पोंछा और उन्हें समझाने की कोशिश की। इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ बीमार भी होती थी, इंसान हैं, बीमार होते हैं, अवारिद लाहिक होते हैं, तो बीमारी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या रोल होता था अपनी बीवियों के साथ? कभी दुआ पढ़कर दम करते थे, मुआवज़तैन पढ़ते थे, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, इस तरह की दुआएं पढ़ते थे जिसे उम्मुल मोमिनीन आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं। और इसी तरह एक अच्छे मर्द की अलामत है हमारे पास, जैसे वो ज़माना अरब का ज़माना था, वहाँ कई शादियों का रिवाज था, और अल्लाह तबारक व ताला ने एक रुख्सत दी है कि मर्द एक से ज़ायद शादी कर सकता है, हालात के हिसाब से अल्लाह तबारक व ताला ने मर्द को इजाज़त दी है। तो उस ज़माने में ऐसा होता था कि ये शादियाँ होती थी तो कभी बीवियों के बीच में कुछ बातें हो जाती थी। हफ्सा रदी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और एक बीवी सफिया बिन्त हुय्यब ने अख्तब रदी अल्लाह ताला अन्हा को कहा कि तू यहूदी की बेटी है, यहूदी की बेटी है। तो वो रोते हुए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि माँ आपकी, आप क्यों रो रही हैं? तो हफ्सा सफिया बिन्त हुय्यब ने अख्तब रदी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि हफ्सा रदी अल्लाह ताला अन्हा मुझे कह रही हैं कि मैं यहूदी की बेटी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन किस तरह से मसले को ख़त्म किया, देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन कहा कोई बात नहीं, अरे वो तुम्हारे बराबर कैसे हो सकती है, उमर की बेटी, हफ्सा तो उमर की बेटी हैं रदी अल्लाह अन, वो तुम्हारे बराबर कैसे हो सकती हैं, इन्नका लबनत नबी, तुम नबी की बेटी हो, यानी हारून अलैहि सलाम की तरफ इशारा होता था, वअम्मुका नबी, और तुम्हारे चाचा भी नबी हैं मूसा अलैहि सलाम, और तुम एक नबी की बीवी हो यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारे पास तो तीन तीन नबी मिलते हैं। तो खुश हो गई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन मसले को ख़त्म कर दिया। एक अच्छा इंसान मसले को तूल नहीं देता, मसले को लंबा नहीं करता, फौरन मसले को ख़त्म कर देता है। कोई भी प्रॉब्लम आता है उसकी माँ के बीच, बीवी के बीच, बहनों के बीच, उसके बीवी के बीच, तो आदमी अच्छे तरीके से मसले को ख़त्म कर दे।
लेकिन ये तौफीक उन घरानों में होती है जहां शरीयत की पाबंदी होती है। लेकिन जिन घरानों में 24 घंटे शैतान नाचता हो और शिर्क और कुफ्र की बातें होती हों, गीबतों की बातें होती हों, गीबतें होती हों, तो ऐसे घरानों में ये तौफीक मिलना मुश्किल है। कोशिश कीजिए अपने घरों को हम रहमत कदा बनाएं। कुरान मजीद की तिलावत हो, इस्तिग़फ़ार हो, दुआएं हों, ज़िक्र अज़कार हो, नफिल नमाजें हों, और शैतानी चीज़ों से जहां तक हो सके अपने घरों को बचाया जा सके, ताकि ये लड़ाइयां, ये नफ़रतें, ये कदूरतें, ये दुश्मनियां हमारे घरों से ख़त्म हो जाएं। ज़ैनब बिन्त जहश अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हैं, उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा देखा कि उनके घर में एक रस्सी बंधी हुई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये रस्सी क्या है। कहा गया अल्लाह के नबी, ये रस्सी ज़ैनब बिनते जहश की रस्सी है, जब इबादत करते करते थक जाती हैं तो थोड़ा रस्सी पकड़ कर वो सुस्ता लेती हैं, खड़ी हो जाती हैं, ज़रा सुकून का सांस लेती हैं, फिर इबादत में लग जाती। अल्लाह, ये अल्लाह की नबी की बीवियां थीं जिनको इबादत में इतना शौक था, अल्लाह को राजी करने की इतनी तड़प थी। उन्होंने ऐसा गुरूर नहीं दिखाया कि हम तो अल्लाह के नबी की बीवियां हैं, हमको क्या लेना है, हम कैसे भी जन्नत के हकदार हैं। अल्लाह ने उनके बारे में कहा था, या निसा नबी لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض। लेकिन उन औरतों ने नहीं कहा कि हम अल्लाह के नबी की बीवियां हैं, लेकिन ज्यादा से ज्यादा इबादत करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुल्लो, इस रस्सी को खोल दो, जितनी ताकत है उतनी नमाजें पढ़ो, जितनी जिस्म में ताकत है उतना करो। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह ताला जितना है उतना ही पूछेगा, उससे ज्यादा आपसे नहीं पूछेगा। अब लंगड़े से अल्लाह ये नहीं पूछेगा कि तूने खड़े होकर इबादत क्यों नहीं की, बीमार से ये नहीं पूछेगा कि तुमने 100 रकात 200 रकात क्यों नहीं नफिल पढ़े। अल्लाह जिसकी जितनी ताकत है उसे उतना ही पूछेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुल्लो, उस रस्सी को खोल दो, यानी तुम उतना नमाज पढ़ो जितना तुम पढ़ सकते हो। इसी तरह आप देखेंगे कि कभी ऐसा होता है, इंसान होने के नाते मियां बीवी हैं, भले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा है, कभी बात बात में कुछ ऊंच नीच हो जाती थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर उनके ससुर साहब आए अबू बकर, अपनी बेटी की खैर खैरियत दरियाफ्त करने के लिए। लेकिन जैसे ही घर में दाखिल हुए, देखा कि ज़ोर ज़ोर से आवाज़ आ रही, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हैं घर में, तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को गुस्सा आ गया। बोला, उम्मे रुमान की बेटी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी आवाज़ बढ़ा रही है, इतनी हिम्मत तुझे कैसे। तो तमाचे मारने के लिए चले गए अपनी बेटी को। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कमर से पकड़ लिया, कमर से पकड़कर पीछे खींच लिया, और वो गुस्सा होकर अबू बकर वापस चले गए। जाने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आयशा, देखा मैंने कैसे उस आदमी से तुमको बचा लिया। उसके बाद फिर एक मरतबा इत्तेफाक हुआ, अबू बकर आए तो देखा कि दोनों बड़े प्यार से मोहब्बत से बातें कर रहे हैं, तो अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि अल्लाह, तुम दोनों ने लड़ाई में मुझे शरीक किया, क्या तुम्हारी मोहब्बत में मुझे शरीक नहीं करोगे। तो तब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, कद फ़अलना, आओ आओ हम तुम्हें शरीक करते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी और हमारी ज़िंदगी ऐसी है कि आदमी हालात
अगर बुरे हों तो उस हालात को संभालने की कोशिश करें, हालात को संभालने की कोशिश करें। इसके लिए इंशाअल्लाह हम आपको बताएंगे कि एक सहाबी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, आकर कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे नसीहत कीजिए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही बात कही, ला तगज़ब, गुस्सा मत हो। सहाबी ने फिर कहा अल्लाह के रसूल मुझे नसीहत कीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही बात कहा, ला तगज़ब, गुस्सा मत हो। तीसरे बार भी ये कहा कि गुस्सा अजीब चीज है, आता अकेले है, जाता बहुत सारी चीजों को लेके जाता है। कितने लोग हैं गुस्से में क्या क्या कर बैठते हैं, किसी का कत्ल कर दिया, किसी को तलाक दे दी, घर की चीजें फोड़ दी, तोड़ दी, उठाकर फेंक दी, गुस्से की हालत। नबी ने इसीलिए कहा ला तगज़ब, गुस्सा मत। गुस्सा आए तो क्या करो, अरे खड़े हो तो बैठ जाओ, बैठने के बाद भी गुस्सा कम नहीं होता तो लेट जाओ, ये गुस्से का इलाज है। लेकिन गुस्से की हालत में अपनी जबान से कुछ ना बोलो, इसलिए कि तुम्हारी जबान से जो निकलेगा, कितने लोग हैं महीने में दो तीन केस आते हैं, बोलते हैं कि शेख साहब गुस्से में मैंने तलाक दे दिया। अब उनसे पूछा जाता है भाई तुम कैसी हालत में थे जब तलाक दिए थे, तो नहीं मैं गुस्से में नहीं था। तो क्या कोई प्यार से तलाक देता है, तो आदमी गुस्से में देता है, लेकिन ऐसा गुस्सा जिसे उसके हवास पर कंट्रोल ना, तब उसे छूट मिल सकती है। वरना लोग कुछ भी कर दें और फिर उलमा के पास दौड़ते फिरें कि कोई उनको रुख्सत दे। एक आलिम से पूछते हैं, वहां तशफी नहीं होती, और एक आलिम के पास जाते हैं उनसे पूछते हैं, जब तक अपने मतलब का फतवा नहीं निकलता घूमते रहते हैं, इनसे पूछो उनसे पूछो उनसे पूछो, अजीब लोग हैं। कहा कि शरीयत खिलवाड़ नहीं है, मजाक नहीं, शरीयत ऐसी चीज है कि उस पर अमल किया जाए और अल्लाह तबारक व तआला से डरा जाए। तो इसीलिए कहते हैं उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में बैठे हुए थे, अचानक दरवाजे पर एक औरत आई, इजाज़त लेने की कोशिश की, उसने दरवाज़ा मार कर आवाज़ दी, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझ गए कि आवाज़ किसकी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन कहा, हो सकता है ये आवाज़ हाला की है, हाला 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 हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बहन थी। तो जैसे ही वो आवाज़ आई, अपनी बीवी की आवाज़, पहली बीवी की आवाज़ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद आई, फ़ौरन पहचान लिया कि यह हाला है। हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने याद किया। इसीलिए उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं, मुझे किसी औरत पर गीरत न आई सिवाय खतीजा की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा उनको याद करते थे। मैं कहती थी कि अल्लाह के नबी ऐसे लगता है कि खतीजा के अलावा दुनिया में कोई औरत है ही नहीं, आप हमेशा उस बूढ़ी औरत को याद करते रहते हैं। दोस्तों अजीजों, ये एहसान है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस एहसान को याद रखा। और आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का जवाब देते हुए कहा कि तुम खतीजा के बारे में कहती हो, खतीजा वो औरत है जिससे अल्लाह ने मुझे औलाद दी, खतीजा वो औरत है जब सारी दुनिया ने उस वक्त के लोगों ने मुझे छोड़ा तो खतीजा ने मेरा साथ दिया, खतीजा ने अपना माल मेरे लिए खर्च किया। तो इस तरह से 25 साल की मुद्दत खतीजा अल्लाह के नबी सल्लम की जौजियत में रही। इतनी लंबी मुद्दत में बहुत सारी बातें हो जाती हैं, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की हमेशा तारीफ की। इसी को कहते हैं एहसान, वफा, अपनी बीवी के साथ मरने के बाद भी वफा है। और जब भी कोई बकरी ज़बह होती है
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं अतइमु सुहिबाति खतीजा, ले जाओ फुला फुला औरत को दो, उनको खिलाओ जो खतीजा की सहेलियां हैं। बूढ़ी औरत आती थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ा इकराम करते थे। खतीजा उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछा, ऐ अल्लाह के नबी इस औरत का इतना एहतराम आप क्यों करते हैं? कहा कि ये औरत खतीजा की सहेली है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये है वफा अपनी बीवी के साथ, बीवी का ये एहतराम। दोस्तों अजीज़ों माँ और बहनों, हम आपके सामने कहेंगे और कुछ बातें हमारे साथ हैं, इंशाअल्लाह अगले दर्स में हमारे साथ रहेंगी। आखिर में एक बात बताकर मैं अपनी बात ख़त्म करना चाहता हूँ, ये कि हाल हाल में भी, मतलब कुछ दिनों पहले भी, अभी तो लॉकडाउन का ज़माना है, आदमी चाहे ना चाहे अपनी बीवी से मोहब्बत करता हो ना करता हो, उसे घर ही में तो रहना है, लेकिन घर में रहे तो हुस्ने सुलूक ही करे, हुस्ने सुलूक करे, अपनी बीवी के साथ अच्छा सुलूक करे। और हाल हाल में भी कई लोगों ने फतवे पूछे, ख्वातीन ने फतवे पूछे कि हमारे शोहर का तआमुल मेरे साथ ऐसा है, हम क्या करें? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सुलूक देखिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मा ज़रबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से किसी को नहीं मारा, न किसी औरत को, न किसी खादिम को, न किसी जानवर को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को नहीं मारा, लेकिन अल्लाह के रास्ते में जिहाद का जब मामला आया तो वहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तेमाल किया, लेकिन अपने हाथ से किसी को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं मारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कितने लोग हैं जो इस सुन्नत पर अमल करने की हिम्मत रखते हैं? क्यों इतने जोश में आ जाते हैं? क्यों इतने जज्बात में आ जाते हैं और अपने हाथों से अपने घर का सुकून बर्बाद करते हैं? मेरे नबी ने मिसाल छोड़ी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी कह रही हैं, मा ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة ولا خادما قط, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने और किसी औरत को ना नौकर को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी नहीं मारा। नौकर हजरत अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, खदम तो अशर सिनीन, मैंने 10 साल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की, जो काम मैंने नहीं किया अल्लाह के नबी ने नहीं पूछा कि तुमने वो काम क्यों नहीं किया, जो काम मैंने किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं कहा कि तुमने वो काम क्यों किया, खदम तो अशर सिनीन, 10 साल मैंने खिदमत की। दोस्तों अजीज़ों माँ और बहनों, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलूक अपनी बीवियों के साथ था। कुछ बातें इंशाअल्लाह कल के दर्स में हमारे साथ आएंगी। इन बातों को सुनने और सुनाने का बस एक ही मकसद है कि इसको हम उस्वा बनाएं, नमूना बनाएं, अपनी ज़िंदगियों को इस कालब पर ढालने की कोशिश करें, ताकि जो सुकून मेरे नबी की ज़िंदगी में था, जो सुकून अल्लाह के नबी की बीवियों की ज़िंदगी में था, सहाबा इकराम की ज़िंदगियों में था, वो सुकून हम अपनी ज़िंदगियों में पा सकें, वो बरकतें पा सकें। अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको तौफीक दे। अल्लाह जितने लोग मौजूद हैं, जितने लोग हमारी बातों को सुन रहे हैं, देख रहे हैं, या अल्लाह उन तमाम पर तेरी रहमत फरमा, या अल्लाह उनकी ज़रूरतों को पूरा फरमा, या अल्लाह उनकी तंगदस्ती को दूर कर दे, तेरे ख़जानों में से हम तमाम को अता फरमा, या अल्लाह जो भी दे उसमें बरकत इनायत फरमा, या अल्लाह बलाओं से, मुसीबतों से, बीमारियों से हम तमाम को निजात दे दे, या अल्लाह काफिर कौम पर हम तमाम को गलबा नसीब फरमा, ऐ अल्लाह हम तमाम के मरहूमीन को बख्श दे, ऐ अल्लाह जो हमारे मरहूमीन हैं वह हमारे गुनाहों के, उनको हमारे जो गुनाह हैं, या अल्लाह उन गुनाहों की हमें सज़ा न दे, या अल्लाह हमारे मरहूमीन के हक़ में हमारी दुआओं को कबूल फरमा, या अल्लाह हमारी दुआओं को उनके हक़ में कबूल फरमा, उनकी खबरों को नूर से भर दे, जन्नतुल फिरदौस में उन्हें जगह अता फरमा, या अल्लाह तो हर चीज़ पर क़ादिर है, या अल्लाह मुसलमानों को ताकत अता फरमा, गलबा अता फरमा। इन्नल्लाहु मलाइकतहु युसल्लून अलन्नबी,
या अय्युहल लदीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.